हेलो गाइस, बोट एयरडॉप्स 141 मॉडल है जिसमें बेस्ट साउंड क्वालिटी है। प्ले टाइम की बात करें तो 42 आवर्स प्ले टाइम है। IP एक्सपोर्ट स्वेट रेजिस्टेंस है, फुल्ली टच कंट्रोल है और फास्ट चार्जिंग के साथ टाइप C चार्जिंग पॉइंट दिया हुआ है। गाइस, अगर आपको ये बोट का एयरडॉप्स ख़रीदना है, अमेजोन का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाकर ख़रीद सकते हैं। गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।